الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام عليك يا أشرف الأنبياء والمرسلين يا أنيس الغريبين يا للعالمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ملك درود و سلام بڑھو الصلاة والسلام اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا تو بعد نبی ادو جہاں سرور کونو مقام والی ادو جہاں مالک اردو سما احمد مجتبا جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی پاک طیب طاہر اور مقدس بارگاہ دے اندر ہدیا درود و سلام عرض کرن تو بعد دعا ہے کہ میرا مالک ساڈا محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے اندر اکٹھے ہونا اپنی پاک بارگاہ دے اندر قبول فرمائے دعاڈے واسطے میرے واسطے ذریعہ نجات بنائے میرا مالک ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا صدقہ تمام عالم اسلام دی خیر فرمائے میرا مالک بالخصوص ساڈے ملک پاکستان دی خیر فرمائے تو جتنے تسی بزرگ بچے نوجوان تشریف لے کے آئے ہو میرا مالک ہر قدم دے بدلے لکھا نیکیاں نصیب فرمائے ہر گھڑی دے بدلے اجری عظیم عطا فرمائے تو میرے پیارے ہو ایک میزبان دی حیثیت نال قبلہ تسی اور میں سارے پیرے طریقت راہبر شریعت جگر گوشہ حضور خطیب الاسلام تصویر خطیب الاسلام جگر گوشہ مفسر قرآن حضرت علامہ مولانا قبلہ پیر سید مفتی عطا الحسنین علی شاہ صاحب نقوی الحسینی اساں رل کے انہاں دا خطاب سننا ہے تے کھانا انہاں کھا لیا سی جس ٹائم میں آیا تے انہاں دے آن تک کوئی جیڑی حدیث پاک پڑی گئی وہ اسی رل کے ان سمجھن دی کوشش کریے میرا مالک ساڈی حاضری اپنی پاک بارگاہ دے اندر قبول فرمائے جتنے بھائیاں بزرگاں میریاں ماماں بہناں بیٹیاں اے میلاد شریف دی محفل اندر حصہ پایا میرا مالک رزق مال جان اندر برکتاں عطا فرمائے جڑے محروم رہ سکے نے میرا مالک آئندہ تو انہاں نوں وی استطاعت عطا فرمائے طاقت عطا فرمائے تو میرے پیاریاں اللہ تعالیٰ دی پاک کتاب قرآن مجید برہان رشید دے وچوں بڑی مشہور و معروف آیت کریمہ اور اے سورت پوری مشہور و معروف ہے لفظی اعتبار نال اے قرآن مجید دی سارے نالوں چھوٹی سورت ہے حالانکہ قرآن مجید دی کسے ایک لفظ نوں وی اسی چھوٹا نہیں آکھ سکدے کیونکہ پوری کائنات ایک پلڑے وچ ہووے بسم اللہ دی بے دے نقطہ ایک پلڑے وچ ہووے رب دا قرآن تاں وی بارہ نظر ہوندا ہے تو میرے پیارے آئے تے پھر بھی پوری سورت ہے جن اسی سورہ کوثر آنے تریاں سی بارہ سورہ کوثر اس نے پہلی آئے تے کریمہ تلاوت کی تھی اللہ دا قرآن ارشاد پہ فرماندا انا اعطینا کل کوثر کہ بے شک اے محبوب اسا دوانو خیر کثیر عطا فرمایا خیر بھی آندے نے بہتر نو کثیر آندے نے زیادہ نو تو میرے پیارے اگر اسی سادے انداز نال ترجمہ کریے نا اللہ اپنے یار نو پیا فرماندا سنیا میں اینا کچھ عطا فرما چھڑیا ہے جیڑا مکن بھی نہیں لگا تھوڑن بھی نہیں لگا
मुक्कण होर चीज़ है, थुड़न होर चीज़ है। सियाने बंदे बैठे हो, जग विच पानी होवे ना, विचो एक गलास कढ़िया जाए वो जग मुकदा नहीं, वो जग थुड़ जांदा है। विचो अद्धा गलास कढ़िया जाए जग मुकदा नहीं, जग पानी दा थुड़ जांदा है। दो गलास कढ़े जान जग मुकदा नहीं, जग थुड़ जांदा है। जदों सारा उंडेल दिता जाए फिर विचो पानी मुक जांदा है। अल्लाह फरमांदा सोणिया तेन मैं हर शै इन्नी अता फरमाई है ना, जेड़ी मुक भी नहीं सकती, जेड़ी थोड़ भी नहीं सकती। जग चो गलास पानी का कढ़िया जाए वह थुड़ जाता है, लेकिन अल्लाह फरमाया महबूबा तेन खजानिया दियाँ इंज चाबियां अता फरमाइया ने। जे कोई शफा मंगण वाली तो शफा दे छड़, दुआ मंगण वाली जिहड़ी आदत लैके आया है वह दुआ दे छड़। अगर तेरी बारगाह के अंदर वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमु अन्फुसहुम जाऊका फस्तग़फिरुल्लाह वस्तग़फर लहुमुर रसूल, अगर तेरी बारगाह में कोई गुनाहों का डुबिया भी आया है ना, सिफारिश करना तेरा काम है, माँ फरमा छड़ना मैं खुदा दा काम है। तो मेरे प्यारे मुफस्सिरीन ने ना बड़ी नफीस बात फरमाई है कि अल्लाह ने हजूर नू की अता फरमाया ते किन्ना किन्ना अता फरमाया। ते आला हजरत ने ते कमाल ही कर छड़ी ना, आप फरमांदे ने साडी गिनती थोड़ी है, हजूर नू अल्लाह ने चोखा अता फरमाया है। असी चीज़ा गिनी नहीं सकते जेड़ियां चीज़ा अल्लाह अपने यार नू अता फरमाइया। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे प्यारे सहाबी हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत अबू हुरैरा हजूर दा वह सहाबी है कि सारिया नालों हदीसा का ज्यादा रावी हजरत अबू हुरैरा है। जिन्या हदीसा ने जमा कीतियां जानना सब नालों ज्यादा हदीसा दे रावी हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने। दुआन पता है हजरत अबू हुरैरा का असल नाम की आया? हजरत अबू हुरैरा का असल नाम हजरत अब्दुल रहमान है। असल नाम मुबारक ही हजरत अब्दुल रहमान। ते एक बंदे ने शौक हुंदा है ना, हजरत अबू हुरैरा नू ना बिल्लियां नाल खेडण दा बड़ा शौक आया। एक दिन खेडदे पए हजूर ने फरमाया अबू हुरैरा बस जेड़ा हजूर ने फरमा छड़िया ना जमाना उन्हां दा नाम भुल गया, पर जेड़ा नाम मुहम्मद रख छड़िया जमाना अज भी याद रखदा पिया। तो मेरे प्यारे हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु असहाबे सुफा दे विच है कि जेड़े सुफा दे मकाम ते बह के ना हजूर को दीन सीखते हैं, हजूर को कुराने मजीद दियां आयतां सुनते हैं, हजूर को दीने इस्लाम सीखते हैं। अज भी जेड़े उमरा शरीफ करन गए ने ना अल्लाह की तौफीक नाल ते दुआडे तावन नाल असी भी गए हाँ, असी वो सुफा का चबूतरा वेख्या जिते अज हजूर का रोज़ा है ना, हजूर दे पैरों वाले पासे वो चबूतरा अज भी मौजूद है। उस थड़े दे उत्ते हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा नू दीन इस्लाम पढ़ाते हैं। असी तो पक्खियां थले बह के पढ़न नू तैयार नहीं ना, तरह तरह के खाने खा के पढ़न नू तैयार नहीं। असी आने पुत्र कदें लिस्सा ना हो जाए, पुत्र नू कोई तकलीफ ना आ जाए। और जेड़े सहाबे सुफा दे है ना उन्हां दी हालत दुनियावी ये आई भी कदी लभदा होया ते त्रै त्रै डंग भुखियां रहना पौंदा होया, पेड़ ते पत्थर बनने पौंदे है। हजरत अबू हुरैरा फरमांदे ने तीन दिन गुजरे ते खाण वास्ते कोई चीज़ ना मिली ते मैं ना भूख की शिद्दत बड़ी महसूस हुई। ते आप फरमांदे ने जदों ना मैं मस्जिद दे बाहर आके खड़ा हो गया ते हजरत उमरे फरूक गुजरे ना, मैं उन्होंने को मसला पूछया ते मठी आवाज़ च पूछया भई हजरत उमर मठा बोलण की वजह तो पूछण दे भई अबू हुरैरा मठा पिया बोलना है, मैं आखां दा भूख लगी है, मंग ते ओ ना है ना सकदे जेड़ा मुहम्मद दा गुलाम होवे किन्हां कोलो नहीं मंगदा, जेड़ा हजूर दा नौकर होवे किन्हां कोलो नहीं मंगदा। ते उन्हां दा इरादा है हजरत उमरे फरूक कोलो मसला पूछया, हजरत उमरे फरूक ने हिकमत दे तहत कोई ये ना समझे भई ओ दे ना सकदे। मेरे प्यारे 22 लाख मुरब्बा मील दा हुक्मरान उमर बिन खताब है। तो मेरे प्यारे हजरत उमरे फरूक हिकमत दे तहत पूछया ही ना भी की वजह मठा क्यों बोलदे हो, अगे तशरीफ लै गए। बाद अंदर हजरत अबू बकर सदीक है, हजरत अबू हुरैरा ने फिर मसला पूछया,
जो फिर मसला पूछया ना तो हजरत अबू बकरे सदीक भी हिकमत के तहत ना पूछया कोई ना भी मठा बोल दियो खैर है। हजरत अबू बकरे सदीक भी मसले का जवाब दिता अगे चले गए। हजरत अबू हुरैरा दी अखां विच आंसू आना शुरू हो गए भी अज ते दिल की गल बुझी किसे नहीं। चंद लम्हे गुजरे जेड़ा दिलां दियां धड़कना जानदा है वह रब का यार तशरीफ लैके आ गया, नबियां का सरदार तशरीफ लैके आ गया। आला हजरत अजीमुल बरकत एक जगह से तकरीर कर रहे सन ते एक बंदे ने पूछया भी यह जेड़ा तिंका है इन हजूर जानते ने। आपने फरमाया पहला ये दस ये तिंका हजूर नू जानदा है। उस आख्या जी ये जानदा है क्योंकि कायनात की हर शह वास्ते साडे नबी रसूल बन के आए ने। आप जलाल अंदर आके फरमाया वो जलिया जे कख हो के मुहम्मद नू जानदा है मुहम्मद लखां दा लख हो के इन नहीं भला जानदा होवेगा। जे कख हो के हजूर नू जानदा है ते हजूर भला इन नहीं जानदे होणगे। उत्तो अजीम हस्ती आ गई कि जिहड़ी दिलां दियां धड़कनां नू वी जानदे ने। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जदों तशरीफ मैन लगता सारी जात सीखनी तो मेरे प्यारिया जिस वक्त हजूर तशरीफ लैके आए ना हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू हुरैरा ना मसला पूछन लगे जो बोलन लगे ना हजूर ने फरमाया अबू हुरैरा बाकी गल्लां बाद अंदर करी जा घर अंदर दुध का प्याला पिया जरा दुध का प्याला ते लाया। हजरत अबू हुरैरा फरमाते ने मैं समझ गया भी हजूर नू पता लग गया मैं जल्दी दे नाल घर हाजिर होया दुध का प्याला लैके हजूर की बारगाह में हाजिर हो गया। तो हजूर मेरा ज़हन सी हजरत अबू हुरैरा फरमाते रहे भी हजूर आखन गया दुध का प्याला तो पी लै। तो हजरत अबू हुरैरा फरमाते ने हजूर जदों मेरे हाथों में दुध का प्याला वेख्या ना हजूर ने फरमाया दुध का प्याला इत्थे रख ते जेड़े सुफा ते सियाबा पढ़ते ने ना सारियां नू सद के लै। हजरत अबू हुरैरा फरमाते ने कभी मैं प्याले अल वेना ते कभी सुफा दे सियाबा दी तादाद अल वेना पता किन्ने सियाबी आए उस वक्त 70 हजूर दा सियाबी आया जेड़ा सुफा ते बह के दीन पढ़दा आया। हजरत अबू हुरैरा फरमाते ने कभी मैं प्याले अल गौर करा ते कभी 70 सियाबा अल गौर करा पर जदों फिर वदुआ दा चेहरा वेखा ना मुड़ तसली हो जाए। जे यूसुफ अलै सलाम नू लोग वेखण ते 3 महीने भुख ना लगे असी ते यूसुफ दे वी इमाम दे सामने खड़े हैं। तो मेरे प्यारे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सुफा वाले ने बुला के लाया। हजरत अबू हुरैरा गए सुफा वाले ने बुला के लिया 70 सहाबा की लैन बन गई। जदों 70 सहाबा की लैन बन गई ना हजूर ने फरमाया सज्जे पास्यों पिवाना शुरू कर दे। हजरत अबू हुरैरा एक सहाबी ने पिवाया खुदा की कसमे इन्ना आ तो इना कल कौसर। हजरत अबू हुरैरा फरमाते ने मैं दुध का प्याला वेख्या रब मुक्कण भी नाया दिता विचो थुड़न भी ना आया दे मैं दुध का प्याला वेख्या रब दुध के प्याले विचों मुक्कण भी नाया दिता दुध थुड़न भी नाया दिता। एक प्याले चो कोई बंदा पीवे पिछे किन्ना को बच जाना है। तो मेरे प्यारे हजरत अबू हुरैरा फरमाते ने फिर मैं दूजे सहाबी ने दिता उन्हें भी पीता फिर तीसरे सहाबी ने दिता उन्हें भी पीता हत्ता के 70 सहाबा ने वो एक दुध का प्याला पीता। हजरत अबू हुरैरा फरमाते ने मैंने कसम उस खुदा दी जिंदे कब्जा है कुदरत अंदर मेरी जान है रब दुध मुक्कण भी नाया दिता विचो थुड़न भी नाया दिता इन्ना आ तो इना कल कौसर। अल्लाह फरमांदा सुनया तेने इन्ना अता फरमाया जेड़ा मुक भी नहीं सकदा जेड़ा थोड़ भी नहीं सकदा। हजरत अबू हुरैरा फरमांदे ने जदों 70 सहाबा ने पिया लिया ना हजूर ने फरमाया अबू हुरैरा लै हुण आप पी। हजरत अबू हुरैरा फरमांदे ने मैं एक बारी चंगा सहर होके पीता रज के पीता। हजूर ने फिर फरमाया अबू हुरैरा एक बारी होर पी। अर्ज की मैं फिर हजूर का हुक्म मनिया फिर मैं पीता राज के पीता। हजूर ने तीसरी बारी फिर फरमाया भई अबू हुरैरा होर पी लै। मैं हाथ बन के अर्ज की या रसूल अल्लाह जेड़ा 3 बारी मेरे दिल में ख्याल आया आया ना भी 70 पियान तो बाद पता नहीं मेरे जोगा बचना है या कोई ना ये तुसी 3 बारी फरमा चढ़िया अबू हुरैरा पी लै या रसूल अल्लाह मैं गवाही देना तुहाडे देण दा अंदाज भी बेमिसाल है वंडन दा अंदाज भी बेमिसाल है।
तो मेरे प्यारे तीन बारी हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दुध का प्याला पीता, फिर बाद अंदर हजूर ने आप नोश फरमाया। वह दुध के प्याले विचों मुक्कण भी रब नहीं दिता, उनके विचों थुड़न भी नहीं रब दिता। मोहब्बत नाल कौन अंदर सुभान अल्लाह। आ मेरे प्यारिया, अल्लाह ने कुरान मजीद अंदर फरमाया इन्ना आ तो ना कल कौसर के महबूब असा खैर कसीरता फरमाया साडा ते यकीदा ते ईमान ये वे खजाने तेरे ने दीवाने तेरे ने खजाने तेरे खजाने तेरे ने दीवाने तेरे हबीबाए सारे जमाने तेरे हबीबाए सारे जमाने तेरे खजाने तेरे ने दीवाने तेरे हबीबाए सारे जमाने तेरे। तो मेरे प्यार आ साडे नबी उस शान दे मालक ने आ के जिन जो यता फरमांदे ने आ बेमिसलो बेमिसाल यता फरमांदे ने आ। मेरे आका दा सहाबी जंग पिया लड़दा ए आ ना हजरत कतादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आ एक दुश्मन ने आ हजूर दा निशाना लैके वार कीता। जदों हजूर वल तीर पिया आउंदा ए आ हजरत कता दादी नजर पै गई आ। जदों नजर पई आ इरादा बनया हाथ अगे कर देना वा, फिर इश्क ने जोश मारिया आख्या अगर हाथ दे सजियों तीर निकल गया किधरे हजूर नू ना लग जाए। अगर हाथ दे थलियों निकल गया किधरे हजूर नू ना लग जाए। हजरत कतादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इंज करके दोवें हाथ अपने चेहरे दे नाल लाए अपना चेहरा यज्ञ कर छड़िया ए जमाने नु दसिया जग दे रुसिया साडा कख भी नहीं जांदा जग दे रुसिया साडा कख भी नहीं जांदा भावे रुस जाए आलम सारा पर मार दिंदा उस यार दा रुसना जिते झुक दे कुल पसारा। अपना चेहरा यज्ञ कर लिया अपने हाथ यज्ञ कर लिया एक जदो तीर लगाए अख दे आने ते लगा अख दा आना बाहर आ गया। जदो अख दा आना बाहर आया मेरे नबी दे सहाबी ने अख दा आना हथेली ते रख आए हजूर दी बारगाह अंदर हाजिर हो गया अर्ज कीती रसूल अल्लाह दुश्मन दा वार लगाए अख दा आना बहर आया ए। मेरे नबी फरमा सकदे सन मेरे सहाबिया सबर कर अल्लाह अजर देवेगा हरज कोई ना आया। पर मेरे नबी मुस्कुराण लग पाया मेरे नबी मुस्करा के फरमाया मेरे सहाबिया अख लैनिया या जन्नत लैनिया मेरे सहाबिया अख लैनिया या जन्नत लैनिया। वह भी नबी दा सहाबी आया ओ जानदा आया मेरा नबी अख भी दे सकदा ए जन्नत भी दे सकदा ए। इंज करके हाथ जोड़ लिया अर्ज कीती या रसूल अल्लाह अख मैं मंगी ए मेरे मंगण दी वजह तो दे देवो ते जन्नत अपनी मर्जी दी वजह तो दे देवो।
मेरे हजूर ने फिर ए नहीं फरमाया एक शै लै दोवें क्यों पिया मंगना है क्योंकि इन्ना आ कोई ना कल कौथर मेरे नबी दा दिता थुड़दा भी नहीं आ मुकदा भी नहीं आ मेरे नबी ने आ अपना लुआबे दान मुबारक लाया है जदो यख ते लाया अल्लाह ने यख दा नूर यता फरमा छड़िया है अज कल यसी कलमा पढ़ के आखिए ओ नबी नूर लिख विखाओ किथे लिखे आए ओ सजना नबी दा ते लुआब लग जाए अल्लाह अखां दा नूर दे छड़दा है नबी दे अपने नूर दा अंदाजा कौन ला सकदा है ओनू दिसदा नूर हकीकतां दा ओनू दिसदा नूर हकीकतां दा इश्क जिंदा बसीरत रखदा है पे आयो या जो आका दिया गली अंदर ओ कख भी दोस्त तो लखदा है गट्टा कमली वाले दया जोड़िया दा सुरमा नाज फकीर दी आखदा है तैनू बशर दिसे सानू नूर दिसे पर कपनी अपनी आखदा है मेरे आका लुआबे दान मुबारक लाया उस वेले यक रोशनी हो गई हदीस दी शरा अंदर अल्फाज मौजूद ने रब इंजी अख दा नूर यता फरमाया साडिया भी अखा विच नूर है वे चानने वेखिए नजर ही आंदा है अंधेरा यो वे नजर नहीं आंदा मेरे नबी दा सहाबी हजरत कतादा फरमांदे ने यकते हजूर दा लुआब लगाए दिने भी नजरी आंदा है रात नू भी नजरी आंदा खजाने तेरे ने दीवाने खजाने तेरे ने दीवाने तेरे हबीबाए सारे जमाने तेरे हबीबाए सारे जमाने तेरे तो मेरे प्यारे आज दो यक रोशनी होई आ मेरे नबी ने फरमाया ऐ कतादा जातन जन्नत दी बिशारत मैं देना वा हजरत कतादा खुश हो गया लफ्जा अंदर नहीं दसया जा सकदा किन्ने खुश होए जिन्हां नूं जन्नत रब दा यार पिया देंदा है खुशी नाल वापस आया जदों मदीने दियां गलियां विच तुरदे ने अपने प्यारे दोस्तों विच बैठ देने आंदे ने जिस जनती वेखना है मैन वेख लवे मैं जनती हाँ सारे सहाबा मशवरा कर गया हजरत अबू बकरे सिद्दीक नू यरद कीती अबू कतादा जिंदे कुल बांदा है आंदे मैं पक्का जनती हाँ इन कुछ ना कुछ समझा देवो जन्नत माण करिए खुश भी जांदी है हजरत अबू बकर सिद्दीक ने ओ प्यारे से आपिन बुलाया बुला के फरमाया कतादा जन्नत मान करिए खुश भी जांदी है मेरे नबी दे से आबी हाथ बन ले अर्ज कर दे ने अबू बकर सिद्दीक जे अमलां दी वजह तो लभदी खुश सकदी आई मैंने जन्नत उस दीती है जिंदी दीती रब खो नहीं सकदा क्योंकि अल्लाह न अपने यार नाल इन्ना प्यार आ जिन हजूर जन्नत देना रब ओंदी जन्नत खोंदा नहीं आ ओ सजना जिन एक बारी हजूर जन्नत देना ओ ते पक्का जन्नती है जिन नौ बारी हजूर ने जन्नत दीती है ओ जहन्नमी किवें हो सकदा जिन छे बारी हजूर जन्नत दी बिशारत दीती है ओ जहन्नमी
ਕਰਮੀ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਹਜ਼ੂਰ ਅੱਜ ਵੀ ਆਪਣੇ ਰੋਜ਼ੇ ਵਿੱਚ ਲਿਟਾਇਆ ਏ ਆ ਉਹ ਜਹਨਮੀ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਆ ਸਾਡਾ ਤੇ ਯਕੀਦਾ ਤੇ ਇਮਾਨ ਹੀ ਏਵੇ ਆ ਇਹ ਬਾਜ਼ੀ ਹੈ ਅਕੀਦਤ ਦੀ ਆ ਜੇ ਹਾਰ ਗਏ ਉਸੇ ਆ ਤਾਂ ਕੱਖ ਨਾ ਰਾਸੀ ਆ ਇਹ ਬਾਜ਼ੀ ਹੈ ਅਕੀਦਤ ਦੀ ਆ ਜੇ ਹਾਰ ਗਏ ਉਸੇ ਆ ਤਾਂ ਕੱਖ ਨਾ ਰਾਸੀ ਆ ਰੱਬ ਤੋਂ ਵੱਖਰਾ ਜੇ ਯਾਰ ਉਹਦੇ ਨੂੰ ਕਰ ਗਏ ਉਸੇ ਆ ਤਾਂ ਕੱਖ ਨਾ ਰਾਸੀ ਆ ਤਾਰੀਖੀ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਆਸਫ ਇਹ ਹੁਕਮੇ ਕੁਰਾਨੀ ਆ ਤੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖ ਲਈ ਆ ਇੱਕ ਸਹਾਬੀ ਆ ਦਾ ਬੁਗਦ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜੇ ਮਰ ਗਇਓ ਸੇ ਆ ਤਾਂ ਕੱਖ ਨਾ ਰਾਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜੰਨਤ ਹਜ਼ੂਰ ਦਿੱਤੀ ਏ ਆ ਇੰਨਾ ਆਤੋਈਨਾ ਕਲ ਕੋਸੇ ਆ ਜਿਨ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਦੇਵੇ ਆ ਮੁਕਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰੱਬ ਥੁੜਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਖਜ਼ਾਨੇ ਤੇਰੇ ਨੇ ਦੀਵਾਨੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਤੇਰੇ ਨੇ ਦੀਵਾਨੇ ਤੇਰੇ ਆਕਾ ਸਾਰੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੇਰੇ ਆਕਾ ਸਾਰੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੇਰੇ ਤੋ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰਿਆ ਇੱਕ ਜੰਗ ਤੋਂ ਵਾਪਸੀ ਤੇ ਆ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਸਫ਼ਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਏ ਆ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸਹਾਬਾ ਵੀ ਨੇ ਆ ਸਫ਼ਰ ਕਰਦਿਆਂ ਕਰਦਿਆਂ ਇੱਕ ਪਹਾੜ ਦੇ ਕਰੀਬ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਆ ਪਾਣੀ ਖਤਮ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਯਰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਆ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਪਾਣੀ ਚਾਹੀਦਾ ਏ ਆ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਦੁਹਾਡੇ ਵਰਗਾ ਬਸ਼ਰਾ ਜੇ ਦੁਹਾਨ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ ਮਿਨ ਕਿਦੋ ਲੱਭ ਸਕਦਾ ਏ ਆ ਉਹ ਸਜਣਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਸਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਉਹ ਜਿੰਦਾ ਸਾਇਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਉਹਦਾ ਸਾਨੀ ਕੋਈ ਕਿਵੇਂ ਬਣ ਸਕਦਾ ਏ ਕਿਉਂਕਿ ਸਹਾਬਾ ਅਦਬ ਵਾਲੇ ਆ ਸਹਾਬਾ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲੇ ਆ ਉਹ ਸਹਾਬਾ ਤਨਕੀਦ ਨਾ ਕਰਦੇ ਆ ਬਲਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਇਸ਼ਕ ਕਰਦੇ ਆਏ ਆ ਕਦਰ ਨਬੀ ਦਾ ਇਹ ਕੀ ਜਾਣ ਕਦਰ ਨਬੀ ਦਾ ਇਹ ਕੀ ਜਾਣ ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਕਮੀਨੇ ਆ ਕਦਰ ਨਬੀ ਦਾ ਜਾਣਨ ਵਾ ਸੌਂਗ ਵਿੱਚ ਮਦੀਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਨਜ਼ਰੇ ਰਹਿਮਤ ਉਠਾਈ ਆ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਸਹਾਬਾ ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾ ਅਲੀਆ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰੇ ਫਾਰੂਕ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਕ ਰਵਾਇਤ ਅੰਦਰ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਹਬਸ਼ੀ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਇਸ ਪਹਾੜ ਦੇ ਆ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਆ ਇੱਕ ਹਬਸ਼ੀ ਏ ਆ ਮਸ਼ਕ ਪਾਣੀ ਦੀ ਲਈ ਜਾਂਦਾ ਏ ਆ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਸਹਾਬੀ ਨਹੀਂ ਅਰਦ ਕੀਤੀ ਆ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਪਿਆਸ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਨਿਡਾਲਾਂ ਅਗਰ ਪਹਾੜ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਜਾਈਏ ਆ ਅੱਗੇ ਹਬਸ਼ੀ ਨਾ ਹੋਇਆ ਸਾਡਾ ਕੀ ਬਣੇਦਾ ਉਹ ਸਹਾਬਾ ਜਾਣਦੇ ਹੈ ਆ ਗੱਲ ਤੇਰੇ ਮੂੰਹੋਂ ਜਿਹੜੀ ਆ ਨਿਕਲੇ ਉਹ ਤੀਰੇ ਆ ਗੱਲ ਤੇਰੇ ਮੂੰਹੋਂ ਜਿਹੜੀ ਆ ਨਿਕਲੇ ਉਹ ਤੀਰੇ ਆ ਤੂੰ ਜੋ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰੇ ਆ ਉਹ ਤਕਦੀਰੇ ਪਿਆਰਿਆ ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਸਿਆਬੀ ਨੇ ਨਹੀਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਪਿਆਸ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬੜੀ ਲੱਗੀ ਏ ਤੇ ਪਹਾੜ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਜਾਣਾ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸਿਓਂ ਜਾ ਕੇ ਵੇਖਣਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਅਬਸ਼ੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਦੀਵਾਰ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਉਹ ਸਿਆਬਾ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਦੀਵਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਬੀ ਤੇ ਪਹਾੜਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਜਾਣਦਾ ਪਹਾੜ ਤੇ ਪਹਾੜ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹਦੀਸੇ ਮੁਬਾਰਕ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ
मैं इंज वेना जिमें बंदा अपने हाथ की हथेली वेंदा है। हाथ की हथेली किसी को छुपी तो नहीं ना, हदीसे मुबारक है। हजूर ने फरमाया सारी कायनात नू इंज वेना जिमें बंदा अपने हाथ की हथेली वेंदा है। तो मेरे प्यारे जिस वक्त हजूर ने भेजा ना, हजूर के प्यारे सहाबा गए, जो पहाड़ चढ़े ना दूसरी साइड से उतरे, वेख्या की है वाकई काले रंग का हबशी है, ते कोल पानी दी मशक भी है, ते जा रहे आए। हजरत मौला अली ने फरमाया भी जरा ठहर मेहमाना है ना, असी तेन अपने आका को लेके जाना है। वह आखन लगा भी मैं तो इको आका जानना वा जिंदा मैं गुलाम हाँ, जिंदा मैं खादम हाँ, जिन्हें मैंने खरीदया होया, मैं तुहाडे आका नू नहीं जानता। ते पूछन लगा हैरत नाल भी तुहाडे आका नू मेरे नाल काम की है। ते हजूर दे सहाबा फरमाते ने तेरे को पानी लैना, तेरे को पानी लेना है। तो अजब भरे अल्फाज नाल आंदा है भैया एक मशक इचो तुसा दुआ पानी पीना है, ये किवें हो सकता है? ये तो मैं अजे अपने सरदार अल भी लैके जाना है। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसाल, मेरे प्यारों साडे सामने पीरे तरीकत राहबरे शरीयत जिगर गोशा हजूर खतीबुल इस्लाम, तस्वीर हजूर खतीबुल इस्लाम, मुजाहिद नमूस रिसालत, असीर नमूस रिसालत, पीरे तरीकत राहबरे शरीयत किबला मुफ्ती पीर सैयद अताल हसनैन अली शाह साहब नकवी अल हुसैनी तशरीफ लाए आए ने, ते आप दा हुक्म है भी जेड़ी गल शुरू है मुकम्मल करो। तो मेरे प्यारे जिस वक्त ना हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबा ने फरमाया भी या जरा पानी लैना है, उस अजब बड़े अल्फाज नाल आख्या भी ये एक मशक इचो तुसा भी पीना है दुआ, तो दुआडे आका भी पीना है। तो सहाबा ने फरमाया सिर्फ असी दुआ नहीं, सैकड़िया की तादाद अंदर सहाबा ने सारे पीना है। वो तो अजब बड़े अल्फाज नाल आंदा है भी जे अगर ये मशक मैं उत्थे लै गया तो फिर मेरे को मालक नू देण वास्ते पानी नहीं बचना। तो हजरत मौला अली ने जलाल अंदर आके फरमाया भी हजूर ने यह नहीं फरमाया उन्हें बुला लिया, हजूर ने फरमाया उन्हें लह के आ, मैं अली हाँ उन्ना चेर तेन अगे नहीं जान देना जिन्ना चेर हजूर की बारगाह वे ना जा। चुप कर गया, हजरत मौला अली नाल लैके हजूर की बारगाह के अंदर। ते जदों ने हजूर का चेहरा वेख्या ना, जब हुसन था उनका जलवा नुमा, अनवार का आलम क्या होगा, हर कोई फिदा है बिन देखे, दीदार का आलम क्या होगा, जुल्फ देखी है के नजरों ने घटा देखी है, वो लुट गया जिसने मोहम्मद की अदा देखी है। हजूर का चेहरा वेख्या ना तो फिदा हो गया, अर्ज करदा या रसूल अल्लाह मिन कादे वास्ते बुलाया जे, हजूर ने फरमाया मशक चो पानी लेना है, असहाबा ने पानी पीना है और जानवरों ने भी पानी पिलाना है, वजू भी करना है, वजू वास्ते रखना भी है। वो तअज्जुब भरे अल्फाज नाल ना अर्ज करदा या रसूल अल्लाह ए मशक तुहाडे सामने में फिर मैं मालक कोल की लैके जावांगा। हजूर ने फरमाया परेशान ना हो, इन्ना आतैना कल कौसर, मैं वादा करना इंदे विचों मुक्कण भी नहीं देंगा, इंदे विचों थुड़न भी नहीं देंगा। हजूर ने अपना दस्ते रहमत वो मशक दे उत्ते रखिया। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे सहाबा आओ जाके पानी दे, जितने बर्तन भर के लेंदे जाओ। हजूर दे सहाबा दे पानी दे बर्तन भरे गए, पानी सहाबा इकराम ने पी लिया। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबा जिन्हें वजू करना या वजू कर लिया, जदों हजूर ने उन मशक बधाई आई ना, रब एक कतरा भी थुड़न ना आया देता, मशक बरी। हजूर ने फरमाया जा लै जा। तो अर्ज करदा या रसूल अल्लाह हुण मैं किथे जाना है, हुण ते तुसी कलमा पढ़ाओ ते मुसलमान बनाओ। हजूर ने कलमा पढ़ाया ते मुसलमान बनाया। ते जदों जान लगा ना अर्ज कीती या रसूल अल्लाह जिवें दा आया इंज दे टुर जावा ते पता की लगना तुहाडा गुलाम आ। हजूर ने अपना दस्ते रहमत फेरिया ना, उहदा चेहरा इंज चमकण लग पिया जिवें चन्न चमकदा हुंदा है। आ मेरे प्यारिया हजूर ने दस्ते रहमत फेरिया,
ਉਹਦਾ ਚਿਹਰਾ ਚਮਕਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਚਮਕ ਤੁਝ ਸਿਪਾਤੇ ਹੈ ਸਭ ਪਾਣੇ ਵਾਲੇ ਚਮਕ ਤੁਝ ਸਿਪਾਤੇ ਹੈ ਸਭ ਪਾਣੇ ਵਾਲੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਵੀ ਚਮਕਾ ਦੇ ਚਮਕਾਣੇ ਵਾਲੇ तो मेरे प्यारे दुआ कि अल्लाह ताला अमल करने की तौफीक अता फरमाए हदीस इस तो अगे भी आए मेरा मालक अमल करने की तौफीक अता फरमाए सिर्फ दो तीन मिनट आस्ते मोहम्मद फैजल हसन बल्कि दो मिनट अंदर ही अपनी हाजिरी कित उस तो बाद इंशाल्लाह।